अच्छा ये भैया आपको 10 जानवर बता रहा हूँ, ठीक है ना, माशाल्लाह आप चेक कर लें। ये 5,50,000 वाली लाट है माशाल्लाह, हिरन वाली। इनको जाने दे उधर इकट्ठा कर यार, ठीक है। ये 9 फीमेल हैं और एक ब्रीडर है। जाने दे इधर आने। माशाल्लाह माल चेक कर लें, सारा सेहतमंद है और फैंसी पीस है माशाल्लाह, सारे आप चेक करें, ठीक है। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह, ये देख लें। ये मुझे कॉल करें, मैं आपका वेट कर रहा हूँ माशाल्लाह। बहुत अच्छी बकरियाँ हैं, बिल्कुल खूबसूरत माशाल्लाह से। ये वही नस्ल है जो बच्चे ज़्यादा देती है माशाल्लाह। आने दे नस्ल चेक करें माशाल्लाह, ठीक है। मैं आपका वेट कर रहा हूँ, ये चेक करें।